दोस्तों ये देखिए, ये साउंड स्टैंडर्ड कंपनी का CA20 एम्पलीफायर है। ये एम्पलीफायर प्रॉब्लम है। देखिए एम्पलीफायर को हमने खोल लिया है और अभी हम इसको चालू करेंगे। तो इसका प्रॉब्लम आप लोग देखिए। एम्पलीफायर को हम चालू करते हैं। देखिए इसका जो इनपुट आउटपुट का कनेक्शन हमने कर दिया है। अभी हम इसमें लाइन देते हैं। देखिए पावर स्विच ऑन करते हैं। एम्पलीफायर में देखिए ये जो सिग्नल का लाइट है LED है, ये खिल रहा है और एम्पलीफायर चालू है, लेकिन इसमें वॉल्यूम बंद है। फिर भी देखिए बॉक्स में ऐसे आवाज़ आ रहा है और वॉल्यूम देने से भी आवाज़ आता है और जीरो करने से भी वॉल्यूम आ रहा है। तो यही प्रॉब्लम है। तो इसी प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। तो एम्पलीफायर को हम बंद कर देते हैं। देखिए एम्पलीफायर को हमने बंद कर दिया है। इसको ऑन करने से ये जो आवाज़ है, ये आवाज़ हो रहा है और वॉल्यूम देने से साउंड भी आ रहा है, लेकिन इसमें जो एक झड़झड़ झड़झड़ एक आवाज़ आ रहा है। तो इसी प्रॉब्लम है। तो इसी प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। तो देखिए इस जो प्रॉब्लम है, हमने इस एम्पलीफायर को चेक किया है। ये जो मॉड्यूलेट है, मॉड्यूलेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ख़राबी नहीं है और पावर बोर्ड में भी कोई ख़राबी नहीं है। तो देखिए पीछे जो बैक पैनल जो है, ये जो बैक पैनल है, देखिए ये जो बैक पैनल है, इस पैनल में प्रॉब्लम है। यहाँ पर ये देखिए ये जो IC लगा हुआ है, ये जो IC है LM833, तो इसी IC ख़राब है। तो इसी IC को चेंज करना पड़ेगा। अभी हम ये जो पीछे का जो बोर्ड है, ये बोर्ड को हम खोल लेते हैं। इसका जो IC ख़राब है वो IC हम चेंज करेंगे। पीछे का जो बोर्ड है वो हमने खोल लिया है। देखिए इसी जो बोर्ड है, इस बोर्ड को हम ठीक करेंगे। इसमें जो देखिए जो IC है, ये IC जो है, इसी IC को हम चेंज करेंगे। ये जो 8 पिन का ये जो IC है, ये IC का नंबर है LM833। ये जो 6 पीस IC है, ये 6 पीस IC को हम चेंज कर देते हैं। देखिए दोस्तों, अभी ये जो 6 पीस IC है, 1 2 3 4 5 6, ये 6 पीस IC को हम चेंज करेंगे। तो ये सब IC को हम खोल लेते हैं और नया लगाएंगे। तो अभी हम IC को चेंज करते हैं। देखिए जो IC को हमने खोल लिया है।
ऐसे सभी आईसी को हम खोलेंगे और नया आईसी लगाएंगे। ये आईसी का नंबर है LM833। तो अभी हम नया आईसी लगाएंगे और ये जो आईसी है सभी आईसी को हम खोल लेंगे। जो 6 पीस आईसी था वो हमने खोल दिया है। अभी नया आईसी लगाएंगे। देखिए जो आईसी है सभी को हमने खोल दिया है। देखिए हमने नया आईसी ले लिया है। ये जो आईसी है इसी आईसी हम लगाएंगे। ये आईसी का नंबर हमने पहले बता दिया था, फिर भी एक बार बोल देता हूँ। LM833 देखिए ये जो नया आईसी है यही आईसी हम लगाएंगे। अभी हम लगा देते हैं इस बोर्ड में। देखिए एक नया आईसी हमने ले लिया है, इसको हम लगा देते हैं। ऐसे हम सभी आईसी को लगाएंगे। देखिए हम एक आईसी को लगा दिया है। अभी और जो 5 आईसी है उसको भी हम लगाएंगे। तो सभी आईसी को हम लगा देते हैं। सभी आईसी को हमने लगा दिया है। अभी ये जो बोर्ड है इसको हम क्लीन कर लेते हैं। देखिए इस बोर्ड को अभी फिटिंग्स करेंगे। वो जो 6 पीस आईसी हमने चेंज किया है, देखिए सब आईसी को हमने लगा दिया है। देखिए सभी आईसी को हमने लगा दिया है। अभी इस बोर्ड को हम फिटिंग्स करेंगे। अभी हम बोर्ड को फिटिंग्स कर लेते हैं। ये जो पीछे का बोर्ड हमने आईसी चेंज किया था वो हमने फिटिंग्स कर दिया है। अभी हम इसको चेक करेंगे। बोर्ड को हमने फिटिंग्स कर लिया है। अभी हम चेक कर लेते हैं। एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। देखिए
देखिए एम्पलीफायर ऑन हो गया है। अभी वॉल्यूम बंद है। देखिए सिग्नल लाइट नहीं शो किया है। इधर में देखिए, इधर दोनों साइड में चैनल 1 और चैनल 2 दोनों साइड में नॉर्मल है। देखिए इसका वॉल्यूम हम बढ़ाते हैं। देखिए वॉल्यूम बढ़ाते हैं। देखिए बढ़ा दिया है। इधर में भी बढ़ा दिया है। देखिए दोनों साइड में। और वो जो आवाज़ आता था, वो जो एक आवाज़ निकल रहा था, वो अभी नहीं है। वो एकदम ठीक हो गया है। देखिए सिग्नल लाइट शो नहीं कर रहा है। और वॉल्यूम हम 0 भी कर दिया है। देखिए 0 में भी कोई सिग्नल नहीं आ रहा है। अभी हम गाना चलाएंगे और देख लेंगे इसका साउंड ठीक है कि नहीं। तो अभी हम गाना चलाएंगे और देख लेते हैं। तो पहले जो प्रॉब्लम था वो अभी नहीं है। पहले जब हम एम्पलीफायर मेरे पास आया था, तब हमने लाइन दिया, देखा कि जो वॉल्यूम 0 में भी ये जो सिग्नल लाइट है वो शो कर रहा है। और एक आवाज़ फड़ एक आवाज़ आ रहा है। अभी नहीं है। दोनों चैनल में देखिए, फिर एक बार दिखाता हूँ। देखिए दोनों चैनल में हम वॉल्यूम बढ़ा देते हैं, कुछ भी नहीं है, एकदम ठीक हो गया है। तो अभी हम इसका जो साउंड है वो भी हम चेक कर लेते हैं। अभी गाना चलाएंगे और साउंड भी चेक कर लेंगे। अभी हम गाना चलाएंगे। Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that... देखिए दोस्तों साउंड एकदम ठीक है और कुछ प्रॉब्लम नहीं है। एम्पलीफायर एकदम ठीक हो गया है। तो इसका जो पीछे का जो पैनल बोर्ड है, उसमें जो आईसी है LM833, वही जो आईसी है ख़राब था, वो हमने चेंज कर दिया है। अभी वो प्रॉब्लम नहीं होगा। तो एम्पलीफायर एकदम ठीक है। अभी हम बंद कर देते हैं।